प्यारे बच्चो इस्लाम आज हम आपको एक वालिद और उसके बेटे की कहानी सुनेंगे किसी शख्स का एक ही बेटा था जो रोज रात को देर से आता और जब भी इससे बाप पूछता कि बेटा कहाँ थे तो झूठ बोलता और कहता अब्बा जान दोस्तों के साथ था एक दिन बेटा जब बहुत ज्यादा देर से आया तो बाप ने कहा कि बेटा आज हम आपके दोस्तों से मिलना चाहते हैं बेटे ने फौरन कहा अब्बा जान इस वक्त अभी तो रात के दो बजे हैं ऐसा करते हैं कि कल चलते हैं बेटे ने बात को टालने की बहुत कोशिश की लेकिन बाप बजिद था कि नहीं अभी और उसी वक्त चलते हैं आपके दोस्तों का पता तो चले बिलाखिर दोनों बाप बेटा रात के दो बजे इसके दोस्त के घर पहुंचे दरवाजा खटखटाया तो काफी देर तक कोई जवाब न आए बिलाखिर आवाज आई कि कौन है दरवाजे पर पूछने वाला इसके दोस्त का बाप था आने की वजह दरियाफ्त की तो लड़के ने कहा अपने दोस्त से मिलने आया हूं इसके वालिद ने कहा इस वक्त मगर वो तो इस वक्त सो रहा है बुजुर्ग ने जवाब दिया चचा जान आप उसको जगाए मुझे इससे जरूरी काम है मगर बहुत देर गुजरने के बाद भी यही जवाब आया कि सुबह को आ जाना अभी उसे सोने दो अब तो इज्जत का मामला था लड़के ने इमरजेंसी और अहम काम का हवाला दिया मगर आना तो दूर की बात उसने झांकना भी गवारा ना किया बाप ने बेटे से कहा कि चुलू अब मेरे एक दोस्त के पास चलते हैं जो फुला गांव में रहता है जिसका नाम खैरदीन है दोनों बाप बेटा गांव की तरफ रवाना हो गए दूर सफर करते करते अजानों से जरा पहले तो इस गांव पहुंचे और खैर दीन के घर का दरवाजा खटखटाया मगर जवाब न आया बिलाखिर उसने जोर से अपना नाम बताया कि मैं फुला हूं मगर फिर भी दरवाजा सात और कोई हरकत नहीं हुई अब तो बेटे के चेहरे पे तेफाना मुस्कुराहट आ गई लेकिन इसी लम्हे लाठी की ठक ठक सुनाई दी और दरवाजे की जंजीर और कुंडी खोलने की आवाज आई एक बूढ़ा शख्स बरामद हुआ जिसने लिपट अपने दोस्त को गिले लगाया और बोला मेरे दोस्त बहुत माजरत मुझे देर इसलिए हुई कि जब तुमने साल के बाद मेरा दरवाजा रात गए खटखटाया तो मुझे लगा कि शायद तुम किसी मुसीबत में हो इसलिए अपने पास जो पैसे जमा किए थे इसको निकाल के लाया कि शायद तुमको पैसों की जरूरत हो फिर अपने बेटे को उठाया कि शायद बंदों की जरूरत होगी फिर सोचा कि शायद कोई पंचायत होगी और फैसले के लिए पग की जरूरत होगी तो इसलिए अपनी पग भी लाया अब सब कुछ तुम्हारे सामने है मेरे दोस्त पहले ये बताओ कि तुमको किस चीज की जरूरत है ये सुनकर बेटे की आंखों से आंसू आ गए के अब्बाजी कितना समझाते थे कि बेटा दोस्त वो नहीं होता जो हर चौंक हो। वो होता है जो आपके हर दुख दर्द में साथ हो इसीलिए दोस्त का नस्ली होना बहुत जरूरी है तो देखा बच्चों अपने दोस्त हमेशा वो होना चाहिए जो मुश्किल में काम आए और हमें अपने बड़ों की बात माननी चाहिए ठीक है बच्चों मिलते ही अगली वीडियो में तब तक अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा अल्लाह हाफिज़